Let's explore Shimla. Super fun and super excited. Summer Hill, ये वाइसरॉय की अपनी कैपिटल थी. Hello guys, so we are back again and after Bikaner now we are heading towards our next destination to the summer capital शिमला. तो कल ही मुझे पता लगा है कि स्नोफॉल हुई है, काफ़ी अच्छी स्नोफॉल हुई है शिमला में और हमने आज ये ट्रेन की टिकट बुक करा दी है. तो दिस इज़ कालका शिमला स्पेशल एक्सप्रेस जो कि अराउंड 6:30 इन द मॉर्निंग ये कालका से चलती है और 11 AM तक हम पहुँच जाएंगे. तो लेट्स एक्सप्लोर शिमला. Super fun and super excited and we have to pass through 103 tunnels, 96 kilometers, 16 stations. Yeah! So we are going to enter the second longest tunnel of this route. स्टेशन पहुंच चुके हैं. हमें अराउंड 2 आवर्स लगे हैं यहाँ तक और दिस इज़ द नियरेस्ट स्टेशन फॉर कसौली. और अभी यहाँ पे ट्रेन का 5 मिनट्स का हॉल्ट है तो हम कुछ खाने पीने जा रहे हैं. दोस्तों हम पहुँच चुके हैं बड़ौग इस टाइम एंड ये पीछे बड़ौग की टनल है. तो हिस्ट्री गोज़ लाइक के कर्नल बड़ौग ने यहाँ पे टनल डिग अप करनी स्टार्ट की थी 1903 में एंड ही स्टार्टेड डिगिंग अप एट बोथ द एंड्स. लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो टनल्स के एंड मिल नहीं पाए तो उसको उस टाइम पे 1 रुपया फ़ाइन हुआ था और उसने सुइसाइड कर लिया था. और वो जो प्रेजेंट उस टाइम की टनल है वो यहाँ से 1 किलोमीटर दूर है. ऊपर आपको ट्रैकिंग करनी पड़ती है. ये प्रेजेंट डे टनल है जो कि नए इंजीनियर्स आए उन्होंने बनाया. तो ये एक तरह से सेंटर स्टेशन है बड़ौग का एंड हम यहाँ पे ब्रेकफास्ट करेंगे. Guys, this is समर हिल. ये वाइसरॉय की अपनी कैपिटल थी. जब वाइसरॉय यहाँ पे थे तो ये इनकी अपना ही स्टेशन था, प्राइवेट स्टेशन. यहाँ पे वो आते थे और यहाँ से शिमला जस्ट 10 मिनट्स है. तो मज़ा आ रहा है कितनी ज़्यादा है. सो गाइस हम फाइनली पहुंच चुके हैं शिमला. 6 hours 30 minutes हमें लगे हैं यहाँ तक. एंड इफ़ यू आर प्लानिंग टू कम टू शिमला और आपका फर्स्ट टाइम है तो यू शुड ट्राई दिस टॉय ट्रेन.
और स्पेशली इस टॉय ट्रेन के अंदर एक विस्टा डोम कोच निकाली है जिसमें हमने आज ट्रैवल किया है विस्टा डोम कोच में। तो उसमें ग्लास रूफ है, विंडोज़ बहुत वाइड है, तो आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। तो वेलकम टू द समर कैपिटल, एंजॉय एंड टेक केयर।